हेलो एवरीवन, हाउ आर यू ऑल। हेलो सर, हेलो सर, मैं हाउ व्हाट अबाउट यू सर? आई एम आल्सो फाइन बेटा। आई वेलकम यू ऑल इन दिस सेशन। वी आर गोइंग टू हैव अ चैप्टर, न्यू चैप्टर व्हाट वी हैव स्टार्टेड इन आवर लास्ट क्लास, द चैप्टर नंबर 8। सो लेट अस ओपन द बुक। So, beta, in chapter number 8, the title of the chapter is the acorn and the pumpkin. And the poet of this poem is Jean La Fontaine. So, what we are going to read in this poem, that there is a man, there is a person who thought that things are badly matched by the nature. Many times, many things come in our mind that ki ye aise nahi aise hona chahiye tha, it should be like this, not like this. In the same way, there was a person who thought that ki things are badly matched by the nature. All the creations, many of the creations are badly matched. So we have to talk about, we have to read about the person. So let's move ahead into the book. Let us read a poem about a man who thought that some creations were poorly matched. There is a person. We have to read a poem about a person who thought, जो कि सोचता है, क्या सोचता है? That some creations were poorly matched. जो creations हैं, यानी जो चीजें हैं nature के द्वारा, वो बहुत ही गलत तरीके से match की गई है. And believe, और विश्वास करता है, he could have designed them better. यह विश्वास करता है कि अगर उसको यह मतलब मौका मिला होता, अगर वो नेचर की जगह, जिसने भी डिजाइन किया, क्रिएटर की जगह पे अगर वो स्वयं होता तो शायद वो ज्यादा अच्छे तरीके से डिजाइन किया होता। सो लेट अस रीड अबाउट द पर्सन, लेट अस रीड द पोयम, द अकॉर्न एंड द पंपकिन। आई होप एवरीबडी नो द व्हाट इज अकॉर्न, व्हाट इज अकॉर्न बेटा? शान्विका, व्हाट इज अकॉर्न? Shanika is not connected well. Tanishka, also you can. The like of. Sir, balut ka ped. No, it's not a. It's aqua. The acorn is a type of. Sir, mekhe. Fruit. Sir, balut ka fal. Yes. The acorn is a type of fruit. एक fruit का type है, एक fruits name है, एक तरीके से, जो कि oak tree पे होता है. And I hope you all are familiar with the pumpkin word. पंपकिन क्या होता है? इट्स अ बिग वेजिटेबल, बड़ा सा वेजिटेबल का फल होता है ना, वेजिटेबल होता है। सो इन द टाइटल, दिस इज द टाइटल ऑफ द पोएम एंड फर्स्ट स्टैंजा ऑफ द पोएम इज वंस देयर वाज अ कंट्री बंपकिन। बेटा ऑलरेडी इन आवर लास्ट सेशन ऑलरेडी वी हैव डन द रीडिंग सेक्शन, ऑल द स्टूडेंट्स हैव रेड the poem, already we have initiated and talk about the author and the themes of this poem. So today just we would be having an explanation. Is poem ko hum explain karte hue iske jo question answer hai sirf usko discuss karenge. I'm not going to ask to read the stanza or read the poem by anyone, okay, from anyone. Lekin aap sabhi ko dhyan se sunna hai, aisa na ho ki aap log samajh hi na paaye. One more thing, आप कई बार वर्ड मीनिंग हिंदी की डिमांड करते हैं, बेटा आप सभी को यहाँ पे ध्यान से सुनना है, आपको इन्हीं में से वर्ड मीनिंग है, इसी में से सुन के जो आपको टफ लगे आप पेंसिल लेकर के बैठिए, यू कैन राइट इनटू द बुक, पेंसिल से आप लिख सकते हैं तुरंत का तुरंत, तो इट वुड बी इजी फॉर यू ऑल। तो आपको कभी ऐसा नहीं रहेगा कि कभी पोएम का समझ में आए, आप पढ़ने के बाद स्वयं इसकी मीनिंग निकालना शुरू करें, आप स्वयं पढ़ने की कोशिश किया करें तो आपके लिए वो इजी हो जाएगा। सो लेट अस रीड द पोएम। The first stanza of the poem is, once there was a country bumpkin. बेटा यहाँ पे country means तो होता है देश, लेकिन जो आपके इस poem में जो as per the theme of the poem, जो country का meaning निकल के आ रहा है कि a village, एक गांव की बातें कर रहा है। Once there was a country, यानी एक बार एक गांव में
there was a bumpkin. Bumpkin means a foolish person. It is already written into your book. That means एक foolish person एक गांव में था. Who observed a great big pumpkin? Who observed? Observe मतलब तो होता है निरीक्षण करना. लेकिन कहीं ना कहीं वो निरीक्षण नहीं कर रहा था, वो उसको बड़े ध्यान से देख रहा था. कहने का मतलब यह है, once there was a country bumpkin, एक बार की बात है, एक गांव में एक bumpkin यानी एक foolish person था, who observed जो कि बहुत ही ध्यान से देख रहा था a great big pumpkin. किसको देख रहा था? एक बड़े से pumpkin को. Pumpkin को. Okay, कद्दू के मतलब सब्जी होती pumpkin, कद्दू, कोहड़ा, जो भी आप लोग बोलते हो. Who observed a great big pumpkin, जो कि क्या एक बड़े से pumpkin को देख रहा था, बड़े ही ध्यान से देख रहा था. और क्या था? That is to a slender stem attached. अभी आपका ये जो लाइन है, who observed a great big pumpkin to a slender stem attached. अब slender means जो बताया गया है, बहुत ही नाजुक, बहुत ही पतला, यानी कमजोर stem. Stem means आपको पता ही है, stem क्या होता है? This is a part of plant. सर तनम. कुछ भी कह सकते हैं, जो कि एक बहुत ही पतले से स्टेम से जुड़ा हुआ था. जो ये पंपकिन था, जो बड़ा सा पंपकिन था, वो एक पतले से यानी नाजुक से स्टेम से जुड़ा हुआ था, अटैच था. While upon an oak tree nourished, where he was sitting and looking towards the big pumpkin, जहां पे वो बैठ करके पंपकिन की तरफ देख रहा था, where there an oak tree nourished, एक oak tree यानी बलूत का पेड़ जिसको आप लोग कह रहे हैं, एक oak tree वहां पे था. And there were some little acorns grew and flourished, जिसपे की छोटे छोटे acorns grew यानी grew मतलब छोटे छोटे acorns भी उसपे थे, और उनका कहीं ना कहीं पोषण हुआ था, एक तरीके से flourished यानी flourished में से एक तरीके से होना विकसित होना, यानी वो फर गए थे, जैसे कहते ना कि आम का आम के पेड़ में आम उग आ गए हैं या नहीं. तो इन द सेम वे दैट इन दैट ओक ट्री देयर वर लिटिल एकॉर्न्स ग्रू, छोटे छोटे जो एकॉर्न्स थे वो आ गए थे, यानी उनका विकास हो गया था. और उनको देखते हुए उसने बोला, वाह सैड ही, दैट इज अ बैडली मैच्ड, ये गलत तरीके से मैच किया गया है. जब उसने देखा There was a big pumpkin was attached to a slender stem. एक बड़ा सा pumpkin जो है वो slender stem यानी पतले से stem से attached है. और there is a little acorn जो छोटा सा acorn है, it is ये कहीं ना कहीं बड़े से tree पे बहुत बड़े पेड़ से attached है. तो उसने क्या बोला कि नहीं, it's a wrong match, it's a badly matched. ये गलत तरीके से match किया गया है. It is matched badly. ये गलत तरीके से match किया गया है. If despite my humble, और सोचता है, कहता है, सोचता है, क्या सोचता है? If despite my humble station, I had a hand in this creation, अगर जो creation, जो भी create करने वाला है, the creator of the world, अगर उसकी जगह पे मैं होता, if I had a position, अगर इस मेरे पास what station, a person, social rank or position. Okay. If despite my humble station, अगर मेरे पास कोई ऐसा social position होता या rank होता, मुझे society में मेरे पास कोई ऐसी position होती where I can create the things, जहाँ पे मैं चीजों को जो भी जो creation है उनको दोबारा match करने का मुझे मौका मिलता, या जो nature द्वारा जो भी आपका things है उसको दोबारा मैच करने के लिए मौका मिलता, देन आई हैड अ हैंड इन दिस क्रिएशन. हाँ, इसका ऑलरेडी आई हैड अ हैंड इन दिस क्रिएशन, अगर जो क्रिएशन है उसको मेरे हाथ में होता, अगर मुझे मौका मिलता, मेरी ऐसी कोई पोजीशन होती, देन पंपकिंस ऑन द ओक्स वुड बी, तो पंपकिंस जो था वो कहां पे होता? ओक के ट्री पे होता. एंड द एकॉर्न, और जो एकॉर्न है जो कि बहुत छोटा सा है और हल्का है, एंड द एकॉर्न लाइट एंड लिटिल, जो एकॉर्न छोटा है हल्का है, on this pumpkin stem so brittle, वो कहाँ पे होता? ये pumpkin के stem में होता, that is so brittle, जो कि बहुत ही आसानी से टूट भी सकता था, would be placed by clever me, और ये मतलब अपने आप को बहुत ही
चतुर समझते हुए उसने सोचा, यानी जो इसकी प्लेसेस होती वो चेंज कर देता। वो उसने सोचा पंपकिन को उठा करके एक बड़े से ट्री में, यानी एक मजबूत सिस्टम जो था वहां पे प्लेस करता, और जो अकॉर्न था एक छोटे से पतले सिस्टम में जाके प्लेस कर देता। तो दिस वॉज थॉट बाय द पर्सन जो कि अपने आप को बहुत ही ज्यादा क्लीवर समझता था। ओके, नाउ कम टू द थर्ड स्टैंजा। देन फैटिक विथ सो मच थॉट, बहुत ज्यादा सोचते हुए, फैटिक मीन्स वेरी टायर्ड, बहुत ज्यादा थक जाना। देन आफ्टर थिंकिंग अबाउट द क्रिएशन, उस क्रिएशन के बारे में सोचते हुए देखते हुए क्या हुआ, ही गॉट वेरी टायर्ड, वो बहुत ही ज्यादा थक गया। जब थक गया तो क्या हुआ, ही रेस्ट बीनीथ द ओक ट्री सॉट, सॉट मीन्स लुक्ड फॉर, यानी जिस ओक ट्री की तरफ वो देख रहा था, ही रेस्ट बीनीथ, वो उसी जो ओक ट्री जिस ओक ट्री को देख रहा था बड़े ध्यान से, उसी के नीचे वो क्या करने लगा, रेस्ट करने लगा। ही रेस्ट बीनीथ, बीनीथ मीन्स होता है नीचे। ओके, उसी ओक ट्री के नीचे वो क्या करने लगा, वो रेस्ट करने लगा। He soon in slumber found repose. He soon in slumber found repose. यानी रेस्ट करते करते बहुत ही जल्दी वो उसे नींद आ गई। Slumber means sleep, repose means rest. जल्दी ही वो रेस्ट करते करते जल्दी ही उसकी आंख लग गई, यानी वो सो गया। But alas, लेकिन बड़े दुख की बात है। Alas, word used for when you are, मतलब एक तरीके से आप बहुत खुशी नहीं, एक तरीके से आप कई बार अगर आप ऐसी प्रतिक्रिया दें जहां पे जो नहीं होना चाहिए। बट अलास एन अकॉर्न फॉलिंग, लेकिन तभी क्या हुआ, एक अकॉर्न नीचे गिरता है। कहां पे गिरता है, ऑन द स्पॉट वेर ही ले स्प्राउलिंग, ऑन द स्पॉट उसी जगह पे वेर ही ले स्प्राउलिंग, जहां पे वो, बेटा फिर से थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा। On the spot where he lay sprawling, जो अकॉन गिरता है, अकॉन कहाँ पे गिरता है, On the spot, उसी spot पे, उसी जगह पे, where he lay, जहाँ पे वो लेटा हुआ था, sprawling, lying down, यानी नीचे जहाँ पे लेटा हुआ था, hit him plump upon the nose, और उसको क्या हुआ, hit him, plump is a sound, plump आपका एक तरीके का sound है, और उसी को hit करता है, कहाँ पे, upon the nose, उसके नाक पे ही बहुत तेजी से hit किया। फिर क्या होता है, अप ही जंप्ड, और जैसे ही कोई भी फल या कुछ भी आप सो रहे हो और आपके नाक पे गिर जाए या चेहरे पे गिर जाए, क्या होगा, तुरंत झपट्टा मारेंगे, उठेंगे, क्या हो गया, अप ही जंप, तुरंत ही वो खड़ा हो गया, अ वाइजर बमकिन, तुरंत ही खड़ा हो गया, कौन खड़ा हो गया, अ वाइजर, बहुत ही जो चतुर मूर्ख था, बमकिन मींस अ फूलिश पर्सन, जो वो मूर्ख पर्सन था, जो ये चतुर मूर्ख पर्सन था, वो तुरंत ही खड़ा हो गया, बोलता है गॉश, अब यहां पे कोई पर्टिकुलर वर्ड नहीं डाला गया, बोलता ओ माय गॉड, सपोज अ पंपकिन केम फॉलिंग ऑन माय फेस, अगर सपोज करो अगर एक पंपकिन कहीं मेरे नोज पे गिरा होता या कोई एक पंपकिन मेरे फेस पे गिरा होता तो क्या होता, इतना बस इतना ही सोच के, ज्यादा कुछ नहीं कहा, जस्ट ही थॉट गॉश, ही सैड Suppose pumpkin came falling on my face. सिर्फ कहता oh my god, अगर कहीं pumpkin मेरे face पे गिरा होता तो क्या होता? After all, at the end, होता क्या है? If I had made things, after all, अगर मैं चीजें बनाया होता, I will allow that I am afraid things might be somewhat out of place. मुझे डर है, मैं कहीं कुछ ऐसी चीजों को ऐसी जगह पे allow कर देता या ऐसी जगह पे एडमिट कर देता कि जो कि माइट बी समवॉट आउट ऑफ प्लेस, जो उसकी जगह है, जो उसकी सही जगह है, उसकी सही जगह से कहीं और उसको प्लेस कर देता। तो होता क्या है, एट द एंड ऑफ द पोयम, एट द एंड ही रियलाइज दैट कि द थिंग्स आर मैस्क्ड बाय द क्रिएशन, बाय द नेचर इज मैस्क्ड प्रॉपरली, वो सही तरीके से मैच किया गया है। और फिर उसी दिन से मुझे इन सब जो नेचर द्वारा जो भी चीजें मैच की गई है उसमें विश्वास करना चाहिए और चीजों से उसको बदलने से डरना चाहिए। तो दिस इज ऑल अबाउट द पोयम, आई होप आप सभी को समझ में आया होगा।
Yes, sir. बेटा Yes, sir. समझ गया. There are many questions. First question is how many interjection could you find in this poem? अब interjection क्या होता है? You have to find out. The first question is what is interjections? Who can speak? Interjection, बेटा conjunctions, interjections. Interjections क्या होता है? शानविका बेटा बताइए. मुझे पता था. Interjections. Sir, interjections are the word which shows the feeling of the person, like good and hey others. For example, how many can you tell us the some interjections word that is? Can you tell the some interjection words from the poem? बेटा सानिका भी आप wait करिए. Just I would be asking from the others one. देखें और कौन बता सकता है. Anybody else who want to speak? जिसको interjections के बारे में पता हो. हाँ, तनिष्का इज ऑल्सो हैज रेज द हैंड. बेटा तनिष्का बताइए, गिव मी सम एग्जांपल ऑफ इंटरजेक्शंस फ्रॉम द पोएम. सर प्लम्प, सर एल्स, गोश एंड सर बा. ओके, गोश एंड वेयर इज द एट एलस. ओके ओके, शानुका आप बताइए बेटा. Sir Elash, Sir Ghosh, and Sir Ba. There are one thing Ba, beta. The second one, आप लोगों ने बोला Elash is also there, Plump is also there. Yes. लेकिन Plump आपका ये sound है या फिर feeling है? क्या है? Plump interjection है या नहीं? Sound. साउंड. शानिका आपको क्या लगता है? सर इंटरजेक्शन को सर इट शोज दी सर सॉरो फीलिंग. प्लम्प आपका सॉरो फीलिंग है? यस सर. चलिए प्लम्प नहीं सर, अलास. नहीं, अलास की बात नहीं कर रहा हूँ. आई एम आस्किंग अबाउट द प्लम्प, क्योंकि अभी यहाँ पे तनिष्का ने शायद प्लम्प को भी बोला है. प्लम्प आपका एक तरीके से हिट हिम प्लम्प अपॉन द नोज, यानी उसके मोटे से नोज पे हिट किया, यानी एक तरीके से आवाज ही आई. तो इट इज नॉट द फीलिंग, सो वी कैन नॉट से दिस इज द इंटरजेक्शन. ओके नाउ चलिए ठीक है. इंटरजेक्शन आप सभी को पता है, जिसको नहीं पता होगा उनको भी धीमे रिवाइज हो गया होगा. शानिका ने जो बताया दैट इज करेक्ट. नाउ कम टू द क्वेश्चन पार्ट. ऑल्सो वी हैव टू आंसर दीज क्वेश्चन. द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाई डिड द बम्पकिन थिंक दैट Things were badly matched. बेटा सभी को बताना है, कोशिश करना है. Why did the bumpkin think? जो bumpkin था, उसने ऐसा क्यों सोचा? That things were badly matched. जो things है, वो badly matched है. उसको ऐसा क्यों लगा? बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी आंसर है. अनिष्का has raised the hand. Anybody else? विकास वर्मा ने भी हैंड रेज किया है. बहुत अच्छी बेटा विकास वर्मा, कोशिश करिए बताइए. सर कौन सा क्वेश्चन? बेटा अभी आप सुन नहीं रहे हो, ध्यान से सुनना तब बताना, ऐसे मत हैंड रेज किया करो. अमन वर्मा बताइए, व्हाई डिड द बम्पकिन थिंक दैट थिंग्स वर बैडली मैच्ड? सर बम्पकिन थिंक्स दैट थिंग्स वर बैडली मैच्ड बिकॉज़ अ लिटिल एकॉर्न ग्रो अ वेरी स्ट्रांग स्टेम बट द पंपकिन grow very slender stem, so he thinks that it is badly matched. Okay, Tanishka, आप भी बताइए. Sir, the pumpkin think that things were badly matched because sir the pumpkin is so the big great pumpkin is attached to a slender stem and the little and light acorn. बिल्कुल सही है, दोनों लोगों ने आंसर सही किया है. Rather than wasting the time, not wasting actually, अब ज़्यादा इस क्वेश्चन पे समय देने के बजाय also we can move ahead on the next question, जिससे हम सारे क्वेश्चंस को आज ही डिस्कस कर सकें. ओके, तो दिस इज अ करेक्ट आंसर दैट द बम्पकिन थॉट दैट थिंग्स वर बैडली मैच्ड बिकॉज huge pumpkins grew on the weak branch
जो ह्यूज पंपकिन था वो कहां पे ग्रू हुआ था? दैट वॉज ग्रू ऑन द वीक ब्रांच एंड बट द लिटिल एक्रॉन ग्रू ऑन द माइटी ओक्स. जो लिटिल एक्रॉन था वो बहुत ही शक्तिशाली पेड़ पे उगा हुआ था. तो दैट इज व्हाई ही थिंक द बम्पकिन थिंक दैट द थिंग्स वर बैडली मैस्ड. ओके यस सर. नाउ कम टू द सेकंड क्वेश्चन. व्हाट पटिक द बम्पकिन क्या होता है? वे फटिक मींस क्या क्या बताया गया था? वेरी टायर्ड. वेरी टायर्ड. वेरी टायर्ड. वेरी टायर्ड. तो दैट मींस कि व्हाट वेरी टायर्ड द बम्पकिन. जो बम्पकिन को किसने बहुत थका दिया? क्यों थक गया वो? तनिका बताइए. सर The bumpkin, sir, bumpkin was fatigued a lot because of thinking very much about the creation. Okay, very good. सही आंसर है. बेटा बाकी जो लोग नहीं बोलते हैं जैसे कि निहारिका हो गई, सौरभ कनौजिया हो गए, विकास वर्मा हो गए, ये सारे बच्चे जो आंसर बता रहे हैं ना, जब मैं बता दिया कि ये सही है, इसके बाद मैं आपसे पूछूंगा, इससे ये क्लियर हो जाएगा कि whether you all are listening or not. बच्चे जब सर टुडे इनका सुनकर बता सकते हैं. सर मेरी आंटी के मोबाइल में सर आज नेटवर्क का प्रॉब्लम था सर, इसीलिए. चलिए कोई बात नहीं, अभी आप कनेक्टेड हो. अभी जो सानिका ने आंसर बताया उसको ध्यान से सुनिए. मैं अभी किसी और बच्चे से पूछूंगा, एक दो बच्चों से पूछूंगा, फिर एक दो बच्चों का ऐसा नाम लूंगा जो कुछ भी नहीं बोलते, उनको सुन सुन के बताना है. बट दे हैव टू स्पीक द आंसर. ओके यस सर. रुचि बेटा बताइए, व्हाट इज द आंसर ऑफ द सेकंड क्वेश्चन? व्हाट फटिक्ड द बम्पकिन? The bumpkin fatigue because he was thinking very much of the creation. Very much about creation. Creation के बारे में सोचते हुए उसको थक गया था ना. तो then you need to tell that कि the bumpkin was tired. आप fatigue की जगह tired भी आप use कर सकते हैं. ऐसा नहीं है कि आप वही use करें. It is on you that कि which word you can use. दोनों का मतलब एक ही है. The bumpkin was tired by thinking so much about creation. The bumpkin was fatigued by thinking so much about creation. Creation. Niharika Verma, आपकी बारी. मैं दो बार तीन बार इसीलिए रिपीट किया हूँ आपके लिए. आप बताइए. The bumpkin very tired because they चलिए एक बार आप और सुनिए, फिर से बंद कर दी. फिर से आप एक बार और सुनिए. सत्य प्रकाश मौर्य. मम्मी चुप रहो. सर द बम्पकिन वेरी टायर्ड बिकॉज ही थिंकिंग वेरी मच क्रिएशन. द बम्पकिन थिंक वेरी मच अबाउट क्रिएशन, दैट इज व्हाई ही टायर्ड, ही गॉट टायर्ड. चलिए ठीक है निहारिका, बेटा गुस्सा नहीं करते. चलो ठीक है, जब आप आराम से पढ़ोगी तो फिर आपको समझ में आएगा. कभी घर वाले बात करते हैं तो एक बार आराम से क्लास के बाद या माइक बंद करके आराम से कह दिया करो, लेकिन गुस्सा नहीं करना. आप सुनती हो दैट इज इनफ, आप सुन लेती हो, बोल ले जाती हो कभी कभी, दैट इज इनफ. धीमे धीमे घर वाले भी समझ जाएंगे. ओके नाउ योर वॉइस इज नॉट अनुप्रिया, यू आर नॉट कनेक्टेड वेल. बेटा आपकी आवाज भी नहीं प्रॉपरली आ रही है. कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा सुनते रहो. जब भी आप कनेक्टेड हो ऑल्सो यू कैन सेंड योर आंसर इन रिटन फॉर्मेट अगर आपकी आवाज ना प्रॉपर आए. नाउ कम टू द थर्ड क्वेश्चन. व्हाई डिड ही जंप अप सडनली? द थर्ड क्वेश्चन इज व्हाई डिड ही जंप अप सडनली. वो क्या हुआ था? वो जंप अप यानी खड़ा हो गया था ना सडनली, अचानक क्यों खड़ा हो गया था? व्हाई डिड ही जंप अप सडनली? अनिल मौर्या बताइए. सर ही जंप अप सडनली बिकॉज एन अकाउंट फॉलिंग ऑन हिज फेस. Yes, an acorn falling on his nose as he was sleeping yes, under the oak tree. As he was sleeping beneath the oak tree, an acorn fallen on his nose. Nose. Face में नहीं, nose बोला जाएगा. Nose was the correct answer. Yes.
ठीक है विकास वर्मा जरा आप बताइए why did he jump up suddenly? Sir, he jumped up suddenly because the acorn fallen the tree. The acorn falling the tree. क्या बोल रहे हो? कुछ भी बोले जा रहे हो. The acorn falling the tree. सुषमा. सुषमा भी नहीं कनेक्टेड है. सावित्री पाल बताइए. Acorn fallen the tree. विकास की तरफ. Sir, he jumped up suddenly because the acorn falling on the nose. On his nose. ठीक है उसके नोज पे गिर गया था. आप मैंने दो सेंटेंस बोल दिया था as he was sleeping beneath the tree या under the tree जैसा कि वो oak tree के नीचे सो रहा था and an acorn fallen on his nose. एक acorn था उसके नोज पे आके गिर गया इसलिए वो खड़ा हो गया था. चलिए ना सत्यप्रकाश मौर्य बताइए. He jumped up suddenly because acorn falling on his nose. बेटा बहुत इजी आंसर है आकांक्षा पांडे आपको भी बताना होगा. आकांक्षा जल्दी से कोशिश करिए. Sir, he jumped up suddenly because falling up the nose. Acorn, एक acorn fallen on his nose. गिर गया उसकी नोज पे. इतना बोल देंगे तो भी सही आंसर है. निहारिका वर्मा आपकी बारी. He jumped up suddenly because an acorn falling on his nose. बेटा एक बात है कई सारे बच्चे इसको acorn बोल रहे हैं. इट्स नॉट acorn. रा शब्द आपका ज्यादा नहीं लाना है. आपको बोलना acorn. आप बोलते हैं ना acorn. तो उसी से acorn के पहले a लगा दो. acorn. क्रॉन क्रॉन कई सारे बच्चे बोल रहे हैं. इट्स रॉन्ग. ये गलत है. इट्स नॉट एक्रॉन ये अकॉर्न है. अकॉर्न. ओके नाउ मूव अहेड ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाई डज द बम्पकिन थिंक ही इज क्लेवर. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाई डज द बम्पकिन जो बम्पकिन था वो ऐसा क्यों सोचता था कि ही इज क्लेवर वो बहुत ही चतुर है बहुत ही चालाक है ऐसा क्यों सोचता था. शानिका Sir, he thinks that he is so clever because he thinks that he can make more, he can give best match than creator. Aman Barma. Pumpkin thinks he is clever because he missed the things pumpkin on the york tree and pumpkin on the young branch and the acorn on the little and light cylinder. The Tarishka. Sir, the pumpkin think he is clever because the he think that I can make the things that's best. हाँ बिल्कुल सही. The bumpkin thinks he is clever because he thinks that वो क्या सोचता था? He is better than the creature of the nature. जो nature को बनाया है जो things को create किया है जो creature of the world है जो संसार को बनाने वाला है उससे ज्यादा better है उससे ज्यादा अच्छा idea रखता है उससे कि चीजों को कैसे मैच किया जाए. तो आपको इसको कैसे लिखना है? The bumpkin thinks he is clever because he thinks that वो क्या सोचता था? He thinks that he has a better idea. He has a better idea than the creature of the world. The creature of the thing. World नहीं think बोल देना. Okay? अतुल चौहान क्या होगा इसका आंसर? Why does the bumpkin thinks he is clever? The bumpkin thinks he is clever because its idea is better than creature. Okay, good. Because he is having, उसने ऐसा सोचा, he think that he is having the better idea, a better plan than the creature of the
things, a creature of the nature. Okay, now. Now come to the next question. How did the bumpkin realize that his idea were not very smart? How did the bumpkin realize? Bumpkin ko kaise realize hua? Kaise mehsoos hua, aabhas hua that his idea were not very smart? Uska jo idea tha, bahut sahi nahi tha, achha nahi tha. Aman Verma. The bumpkin realized that his idea were not very smart because the acorn fall upon the nose. So he wake up and he think that if the place of the acorn has the pumpkin, so he fell off her nose and he is very hurt. The hurt. रुचि पांडे आप भी एक बार कोशिश करिए. The bumpkin realized that his idea were not very smart because on his then he slipping the acorn fall on his nose and he break up and he think that suppose I a pumpkin on the oak tree and fall my nose. I am very hunted. Okay, Shanvika, you can try. Tanishka, video on there. इसलिए मैं आपका नाम भी ले रहा हूँ. Shanvika. Sir, the bumpkin realized that his idea is not very smart because when the acorn fall on the top of his nose and he got and he supposed that if a bumpkin fall on his nose and he will injured very much. So that time he realized that his idea was not smart. Good. At least you are trying to frame new answer, and you are trying to tell your answer in the another words. Good. Tanishka, now your turn. Sir, the bumpkin realized that his ideas were not very smart because when the acorn falling on upon her nose, upon his nose, he think that he realized that his idea were not very smart. चलिए ठीक है, मैं भी इसको डिस्कस करता हूँ, फिर उसमें से मैं किसी का भी नाम ले सकता हूँ. ध्यान से सुनिएगा. Why did क्या क्वेश्चन था? Why did the bumpkin realize that his ideas were not very smart? यानी बमकिन को कैसे रियलाइज हुआ कि उसका जो आइडिया था ये बहुत अच्छा नहीं है. सुषमा ने लिखा, सर आई हैव नेटवर्क प्रॉब्लम. उनको लग रहा है कि शायद मैं उनसे पूछ लूं. बेटा मैं आपका नाम नहीं लूंगा, मैं आपसे पूछूंगा नहीं, बट आप बने रहो, कम से कम सुनते रहोगे तो बहुत कुछ आ जाएगा. ओके, नाउ हाउ डिड द बमकिन रियलाइज, जो बमकिन को कैसे रियलाइज हुआ दैट हिज आइडिया वर नॉट वेरी स्मार्ट. When an acorn fallen on his nose, जब उसके एक acorn जो उसके nose पे जब गिरा, then he realized, तब उसने realize किया that if what would have happened when a pumpkin had fallen on his head. उसने सोचा अगर कोई pumpkin मेरे ऊपर मेरे nose पे या मेरे head के ऊपर गिरा होता तो क्या हुआ होता. यह सोच करके तब उसको जाके realize हुआ. तो how you need to write the answer? The bumpkin realizes that his idea are not very smart when आप कई लोगों ने because बोला है, because is also correct. क्योंकि अब बेटा क्योंकि का answer हमेशा why से अगर हो तो ज्यादा better है. पूछा जा यहाँ पे पूछा जा रहा है उसको कब रियलाइज हुआ या कैसे रियलाइज हुआ, तो आप क्या क्या बताएंगे? कहेंगे when a acorn fallen on his nose, then he realized that what would have happened if a pumpkin was fallen on his head. ओके, देन ही रियलाइज. ठीक है, आगे चले. नाउ द नेक्स्ट सेक्शन इज सेक्शन सी एंड द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज सपोज टू गिव बाय एवरीवन एज पर देयर चॉइस, एज पर देयर थिंक. द क्वेश्चन इज हैव यू एवर थॉट, क्या कभी आपने ऐसा सोचा है? Have you ever thought? क्या कभी आपने ऐसा कभी सोचा है that you could do something better? आप जो है
अच्छा कर सकते हैं. यू कुड डू समथिंग बेटर देन द समबडी एल्स. किसी और के अलावा आप शायद उससे बेटर कर सकते हैं. हाउ, कैसे? ये तो हर कोई सोचता है, तभी तो ज्ञान देता है. इसको ऐसे नहीं ऐसे करो. तो ज्ञान की बातें आ गई. बताइए अगर आप मेरी जगह पे होते तो कैसे बेटर करते. या लेट्स से कि देयर आर मेनी स्टूडेंट्स, उनको लगता होगा कि सर ने मेरा नाम नहीं लिया, मुझसे नहीं पूछा. अगर मैं शानिका की जगह पे होता तो शायद मैं और भी अच्छा ऐसे आंसर करता. ये कौन है? नाउ दे हैव टू गिव द आंसर. या किसी भी बच्चे, किसी बच्चे का नाम नहीं लेना चाहिए फिलहाल. लेकिन चलिए दिव्या, आपको क्या लगता है, आप अगर मेरी जगह पे होती तो क्या फीस माफ कर देती सारे बच्चों का? हाँ नहीं, चलिए फिलहाल अब बहुत ज्यादा हो गया किडिंग. वी डू नॉट हैव टू वेस्ट आवर टाइम इन द किडिंग बिकॉज नाउ वी आर हैविंग अ वेरी लेस टाइम. ऑलमोस्ट लगभग सारा समय जा चुका है. तो देर आर फ्यू क्वेश्चन मोर, तो जल्दी जल्दी से इसको भी डिस्कस करते हैं. दिव्या, हैव यू एवर थॉट दैट यू कुड डू समथिंग बेटर देन समबडी एल्स? इफ यस, हाउ? अगर नहीं तो ये नहीं तो फिलहाल सभी लोग जानते हैं नहीं कैसा आंसर हो सकता है. दिव्या, आकांक्षा पांडे, अतुल, कोई भी हैंड रेज करें. जिसको भी पहले बोलना है देन आई विल टेक द नेम. दे हैव टू गिव द आंसर. तनिष्का बेटा, नाउ अगेन योर वीडियो इज, आई एम नॉट गेटिंग योर वीडियो वेदर यू आर ऑन द स्क्रीन और नॉट. जब तक मैं देखूंगा नहीं कि आप हो या क्लास छोड़ करके कहीं दूसरा काम, चाय पीने चली गई हो. वीडियो बंद हो जाने का मतलब आप क्लास छोड़ करके चली गई हो चाय पीने, तो मैं पूछूंगा भी नहीं. चलो नाउ टेल मी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. हु कैन गिव, हु कैन आंसर द क्वेश्चन? अमन वर्मा, बताइए. आंखें बंद करके बताइए, उधर सामने देख के आंखें बंद करके बताइए आप. पहली बात पुअर पीपुल एंड आई मेड न्यू रोड्स एंड आई हेल्प ऑफ मेनी पीपुल. ओके, दैट्स गुड. अगर आप प्राइम मिनिस्टर होते तो आप ये सब करते. फिलहाल हमारे यहाँ के जितने भी प्राइम मिनिस्टर हुए हैं वो सब भी ऐसा काम करते आए हैं. बहुत अच्छी बात है, आप और भी बेटर करने की कोशिश करते. नेक्स्ट, हु कैन टॉक अबाउट, हु कैन रिस्पॉन्ड दिस क्वेश्चन? शानविका, बताइए. सर, as we can listen the news about Mamata Banerjee's election is coming of West Bengal. So you may listen that there are many violent things are in West Bengal. So if I on the place of her, I controlled those things and said to police and said to police to control those, not to support. Okay, that means Shanika ne politics hi la diya. Ab mujhe lag raha hai apne papa ki party ko support kar rahi hai yahan pe. Chaliye koi baat nahi. Filhal at least what I'm looking here, the language, whatever you are spoken, the effort, what you are trying to show here to give the answers. Shanika is telling if she is on the place of, मैं नाम नहीं लूंगा, समवन जो भी गवर्नमेंट का एक हिस्सा होती तो शायद वो पुलिस को भेजती कंट्रोल करने के लिए. दैट इज गुड. नाउ एनीबडी एल्स हु वांट टू आंसर दिस क्वेश्चन? अनुप्रिया बेटा, कोशिश करिए, अभी तो आप कनेक्टेड हो. अभी आप लेट से हमें लग रहा है, सो के उठी हो. चलो कोई बात नहीं, होता है, मैं भी कई बार लेट से जितता हूँ. अनुप्रिया बताइए. If I was in the place of doctor, I will check the poor person in free. Now, बेटा अनुप्रिया ने भी आंसर किया. Now there are some other question in book C, so also we need to discuss all those things. Right now I'm not having the scanned copy of those questions, so can you tell me that ki anyone? If you have the book, then you all can open the book. I cannot share the page because right now I'm not having the soft copy of that.
After that, sir, vocabulary reaction. Let me open first. The first question is from the reading section. Yes, in book C. Now open the book C. Page number 75. And there are five questions. There are four questions based on the poem. So also we need to discuss this and complete this section. And so that we can finish the section itself by today. The first question is, do you think it is safe to say, do you think, क्या आप सोचते हैं, it is safe to sleep under a tree? एक ट्री के नीचे सोना क्या सेफ है? आप क्या सोचते हैं? What do you think? No, I think it is not safe to sleep under a tree. बेटा, अनुप्रिया बताइए. Sir, I think it is not safe to sleep under a tree because there are many types of small creatures on the tree, and there are many types of delicious fruits on the tree that can fall on our body that hurt us. Okay, good. Anybody else? Give the answer of this question. Dibya. No, I think it is not safe sleep under a tree because because many types of fruits set on body. Chali, theek hai. Shanvika. It is not safe to sleep under the tree because it can harm us a lot because there are many snakes and many types of reptiles and other small creatures live inside the tree and under the tree. Inside the tree, so nahi, around the tree, beta. Tree ke andar nahi rehte, tree ke aas paas charon taraf rehte, around the tree. Sir, around the tree, so they can bit at which harm us. But it is healthy to sleep under the tree because it give us lot of oxygen and freshness. नाक को कार्बन डाइऑक्साइड भी निकालते हैं, ठीक है? अमन वर्मा, now your turn. Yes, I think it is safe for sleep under a not safe to sleep under a tree because if any snake fell on my head, so he cut for me and I am die. So I think that it is not safe to sleep under. I think it is not safe to sleep under a tree because many small insects are live along the tree, like insect ant that cut our legs and harm us. चलिए ठीक है. Now बेटा, how you can write the answer? सभी लोगों ने लगभग कोशिश अच्छा किया. You can write the answer. Yes sir. I think अगर आप जो लोग ये कहते हैं कि नहीं, इससे यहाँ tree के नीचे सोना सही नहीं है. Actually it is not the right thing. वो safe नहीं होता है. How you can write the answer? It is not safe to fall asleep under a tree because there may be a different kinds of creature. There may be a different kinds of creature around. यानी उनके चारों तरफ बहुत सारे different kinds of creatures हो सकते हैं that might harm us, जो कि हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं. Okay. Now the second question is, have you ever been in a situation where you thought you were right but later realized you were wrong, you were not? कई बार क्या कभी आप ऐसे सिचुएशन में पड़े हैं जब आपने ये सोचा हो कि आप सही हो लेकिन कुछ देर बाद आपको लगता है नहीं, यू आर रॉन्ग, आप गलत थे. यू कैन राइट योर ओन आंसर. इफ यस देन आल्सो यू कैन राइट द सिचुएशन. ये सभी का अलग अलग सिचुएशन, अलग अलग बातें हो सकती है. इट इज ऑन यू. ओके, नाउ कम टू द थर्ड क्वेश्चन. कैन यू थिंक, क्या आप सोचते हैं, कैन यू थिंक ऑफ सम अदर केसेस इन नेचर वेयर Things seems to be badly matched. क्या आपको, क्या कभी आपने ऐसा नहीं, क्या आप सोचते हैं कुछ अलग केसेस में नेचर के बारे में कि जो थिंग्स हैं या जो चीजें हैं वो कहीं ना कहीं रॉन्गली मैच्ड यानी गलत तरीके से जुड़ी हुई दिखती हैं, यानी वो अपने सही जगह पे या सही प्लेस
नहीं है उसका। क्या आपको ऐसा कभी, क्या आपने कभी ऐसा सोचा है, ऐसा लगता है? नो सर। अब ऐसा है, अगर किसी को लगता है तो ऑल्सो दे कैन राइट द रीजन या उस सिचुएशन की बात या उस पर्टिकुलर ओके इंसिडेंट की बात बता सकता है कि कब और किस चीजों को लेकर के सोचा। अगर नहीं तो नो। द लास्ट क्वेश्चन इज थॉट, नहीं दो द बम्पकिन वॉज रॉन्ग। जैसा कि यद्यपि जो बम्पकिन था अपोजिट क्वेश्चन वो गलत था। दो द बम्पकिन वॉज रॉन्ग, जो बम्पकिन था वो गलत था। बट ही सून रियलाइज हिज मिस्टेक, लेकिन जल्दी ही उसे अपनी गलती का एहसास हो गया। वट डज दैट टेल यू अबाउट हिम, वट डज दैट टेल यू अबाउट हिम, वट डज दैट, ऐसा क्या था दैट टेल यू अबाउट हिम, जो उसके बारे में आपको बताता था? बताइए क्या उसके बारे में आप, मतलब वो अपने बारे में कहीं ना कहीं आपको क्या बताता था? शानिका जल्दी से, लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ बेटा। ओके गुड। अनुप्रिया अमन बेटा, इट्स ऑलरेडी, इट्स ऑलरेडी वी हैव क्रॉस द शेड्यूल टाइम फॉर यू ऑल। आपका शेड्यूल था, जो भी आपका टाइमिंग था ऑलरेडी वी हैव थॉट द बम्पकिन वाज रॉन्ग, ही सून रियलाइज्ड हिज मिस्टेक बिकॉज़ मिस्टेक दैट द नेचर वाज करेक्ट, द नेचर वाज ऑलवेज, द नेचर के बारे में आपको बम्पकिन अपने बारे में, आपको बम्पकिन के बारे में आप क्या सोचते हैं? द क्वेश्चन इज दिस, व्हाट डज दैट टेल यू अबाउट हिम, अपने बारे में उसने आपको क्या बताया, एक तरीके से क्या शो केस किया ये सारी इंसिडेंट से, वो अपने बारे में क्या आप लोगों के सामने शो किया कि व्हाट काइंड ऑफ द पर्सन बम्पकिन। इसका आंसर इस तरह कह सकते हैं, द बम्पकिन इज अ स्टूपिड पर्सन हु डज नॉट थिंक केयरफुली। शानिका ने शुरू में बताया था कि क्या शो कर रहा है, तो यू कैन राइट इन द बम्पकिन इज अ स्टूपिड पर्सन हु डज नॉट थिंक केयरफुली, जो केयरफुली नहीं सोचता था। यू कैन राइट इन दिस वे, बट आप अपना आंसर भी लिख सकते हैं। This is all about the poem. I hope all the questions from book A and books, book B and book C have been discussed. Agar koi dikkat aati hai, koi doubt rehta hai, then also you can ask. You may ask in the next live class. Otherwise, we will be moving ahead in the next section, vocabulary junction, in the next live class. Yes, sir. Okay, that's all for today. Goodbye, everyone. Sir, goodbye. Goodbye. छोटा सा पोयम था, जल्दी से खत्म भी हो गया, सारी एक्सरसाइजेस भी डिस्कस हो गए, बहुत जल्दी से खत्म हो जाएगा आई थिंक। सर व्हाट मेक्स यू